अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आज का हमारा टॉपिक है सीक्वेंस एंड टेक्निक्स ऑफ फिजिकल एग्जामिनेशंस कि किस सीक्वेंस और टेक्निक्स के साथ हम एग्जामिनेशन करते हैं। स्टार्ट करते हैं सीक्वेंस ऑफ असेसमेंट। ये एग्जामिनेशन जो हम करते हैं वो हम ऐसे करते हैं। सीक्वेंस ऑफ असेसमेंट डिफर्स विद चिल्ड्रन एंड अडल्ट। एक अडल्ट का चिल्ड्रन और बच्चों का आपस में जो सीक्वेंस होता है वो डिफरेंट होता है। बच्चों को विद चिल्ड्रन ऑलवेज प्रोसीड्स फ्रॉम लीस्ट इन्वेंसिव और अनकंफर्टेबल टू मोर इन्वेंसिव। यानी आपने क्या करना है, बच्चों की जब आप एग्जामिनेशन करते हो तो आप लीस्ट इन्वेंसिव और अनकंफर्टेबल से मोर इन्वेंसिव की तरफ जाते हैं कि जब बच्चा आता है तो आप फौरन वाइटल्स नहीं लेने लग जाते। आप आराम से पहले उसकी इंस्पेक्शन करते हैं, फिर उसके बाद आप उनका क्या करते हो, आप उनके ये ऑस्कल्टेशंस वगैरह जो करनी होती है वो आप ये कहते हो कि आप इसमें पेरेंट्स को इन्वॉल्व करते हो। पेरेंट्स की इन्वॉल्वमेंट इसमें शामिल होती है। Examination of the head, neck, heart, lungs and range of motion can be done early in the process। यानी हेड, नेक, हार्ट और लंग्स की और रेंज ऑफ मोशंस की आप जल्दी से कर लेते हो, जबकि कान की, माउथ की, एब्डोमेन की, जेनिटल्स की आप ये रखते हो एंड ऑफ द एग्जाम्स के लिए। तो ये आपका सीक्वेंस ऑफ असेसमेंट है। यूजुअल सीक्वेंस ऑफ एग्जामिनेशन ये है, सबसे पहले आप वाइटल साइन लेते हैं, फिर स्किन की असेसमेंट करते हैं, नेल की करते हैं, हेड की करते हैं, हेयर की करते हैं, स्कार्फ की करते हैं, स्कल की करते हैं, फेस की करते हैं, आई की करते हैं, फिर एयर, नोज एंड साइनसिस, माउथ एंड फेरेंक्स, नेक, ट्रेकिया, थायराइड ग्लैंड, मूव बैक। बैक पे आप स्पाइन देखते हैं, किडनी देखती है, पोस्टीरियर थोरैक्स और लंग्स देखते हैं। मूव इन द फ्रंट अगेन, ब्रेस्ट, एक्सिला और नोट्स देखते हैं। ये देखने के बाद आप इंटीरियर थोरैक्स पे आते हैं, फिर आप कार्डियोवास्कुलर सिस्टम को देखते हैं, फिर आप एब्डोमेन को चेक करते हैं, ग्रोइन को देखते हैं, फिर आप लेग्स को देखते हैं, उसकी मसल स्केलेटन को और पेरिफेरल वास्कुलर सिस्टम को आप चेक करते हैं और न्यूरोलॉजिकल सिस्टम्स को आप देखते हैं। तो ये क्या था, ये सीक्वेंस, इस सीक्वेंस के साथ हम पेशेंट को चेक करते हैं। टेक्निक जो उनसे फिजिकल एग्जामिनेशन में यूज होती है वो ये है, इंस्पेक्शन, पाल्पेशन, परकशन, ऑस्कल्टेशन। इंस्पेक्शन की बात की जाए तो ये है, ये आंखों से देखने का ये जो प्रोसेस होता है ये क्या होता है। इंस्पेक्शन इज द विजुअल एग्जामिनेशन असेसिंग बाय यूजिंग सेंस ऑफ साइट, ऑल्फैक्टरी, स्मेल, ऑडिटरी। इसमें आप ये करते हो कि अपनी नाक की हिस्स यानी ऑल्फैक्टरी नर्व का यूज करें और ऑडिटरी नर्व का यूज करते हो कि आप जो उसकी सांस में सू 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 की आवाज़ है आप इसीलिए उसको इंस्पेक्ट कर सकते हो और जो उसमें से बदबू या ऑडर वगैरह आती है वो आप देख सकते हैं। इट शुड बी डेलिब्रेट, यानी ये एक पर्पसफुल ये और सिस्टमेटिक प्रोसेस होता है, ठीक है। और द नर्स शुड असेस मॉइस्चर, कलर, टेक्सचर ऑफ द सरफेस एज वेल एज द शेप, पोजीशन, साइज, कलर एंड सिमेट्री ऑफ द बॉडी। तो हमने क्या किया है, मॉइस्चर चेक किया है, कलर चेक किया है, टेक्सचर चेक किया है, हमने इसके अलावा शेप, पोजीशन, साइज, कलर और सिमेट्री हमने बॉडी की देखी है। जब आपने ऑडिटरी सेंसेस का यूज किया, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि एनवायरनमेंट जो उनसे होता है ना क्वाइट होना चाहिए ताकि आप एक्यूरेट हेयरिंग कर सकें। गाइडलाइन फॉर जनरल गाइडलाइंस फॉर पाल्पेशन। अब जो इंस्पेक्शन के बाद जो अगला आ रहा है वो आ रहा है पाल्पेशन। द नर्स हैंड्स शुड बी क्लीन एंड वार्म, और पाल्पेशन के लिए आपके हाथ साफ सुथरे होने चाहिए और गर्म होने चाहिए। फिंगर नेल्स को शॉर्ट्स होना चाहिए। एरियाज ऑफ टेंडरनेस शुड बी पाल्पेटेड लास्ट, यानी आपने पेशेंट को पहले पूछ लेना है कि दर्द कौन से हिस्से में है, तो आपने अनअफेक्टेड एरिया को पहले असेस करना है। डीप पाल्पेशन कब करते हैं, सुपरफिशियल पाल्पेशन के बाद। जो इफेक्टिवनेस होती है पाल्पेशन की ये डिपेंड किस पे करती है, ये रिलैक्सेशन पे, पेशेंट की कंफर्टेबल पोजीशन पे और ड्रैपिंग पे, कि इन तीनों पे पाल्पेशन इफेक्टिव करती है। स्टार्ट करते हैं पाल्पेशन से। आप ये देख रहे हैं कि ये इसमें क्या किया है, फिंगर है, डोमिनेंट फिंगर्स का इन्होंने यूज किया हुआ है, तो ये इसे कहते हैं पाल्पेशन करना। तो यूजिंग सेंस ऑफ टच विद डिफरेंट
पार्ट ऑफ हैंड यूजिंग डिफरेंट डिग्री ऑफ प्रेशर। तो डिफरेंट पार्ट्स ऑफ हैंड्स को यूज करते हैं आप, डिफरेंट डिग्री ऑफ प्रेशर आप अप्लाई करते हो और इसमें आप सेंस ऑफ टच का यूज करते हो। इसमें आते हैं लाइट पाल्पेशन जो कि 1 to 2 सेंटीमीटर होती है। लाइट पाल्पेशन में आप क्या करते हो, द नर्स क्या करती है, एक्सटेंड करती है डोमिनेंट हैंड फिंगर्स पैरेलल टू द स्किन सरफेस। ये पैरेलल होती है स्किन सरफेस के और प्रेस करती है जेंटली, आराम से करती है, व्हाइल मूविंग द हैंड इन अ सर्कुलर मोशन। यानी ये सर्कल में मूव करते हैं, ऐसे ना गोल सर्कल में मूव करते करते आगे जाती है। विद लाइट पाल्पेशन द स्किन इज लाइटली डिप्रेस्ड। तो इसने लाइट पाल्पेशन की और ये लाइट सा डिप्रेस्ड है, तो ये क्या है 1 to 2 सेंटीमीटर डिप्रेशन होगी, तो इसे कहेंगे लाइट डिप्रेशन। डीप पाल्पेशन की बात की जाए तो डीप पाल्पेशन 4 to 5 सेंटीमीटर होता है, ये एक हाथ से किया जाता है और ये क्या होता है, फिंगर पैड्स ऑफ डोमिनेंट हैंड प्रेस ओवर द एरिया टू बी पाल्पेटेड। इसमें आप क्या कहते हैं, फिंगर पैड्स का यूज करते हो डोमिनेंट हैंड का, जिस भी एरिया पे आप अप्लाई करते हो उसको आप पाल्पेट करते हो, जबकि दूसरा हैंड जो आपका है ना सपोर्ट किसी भी मास या ऑर्गन को नीचे से प्रोवाइड कर रहा होता है। इसमें जो सी होती है ना सिग्निफिकेंट प्रैक्टिशनल स्किल्स चाहिए होती हैं, ये तब परफॉर्म होता है एक्सट्रीम कॉशन यानी एक्सट्रीम केयर के साथ। क्यों? क्योंकि प्रेशर इंटरनल ऑर्गन्स को डैमेज कर सकता है। तो इसलिए डीप पाल्पेशन में आप एक हैंड से पाल्पेट करते हो, फिंगर पैड्स का इस्तेमाल करते हो और दूसरे हाथ को सपोर्ट करते हो किसी भी मास ऑर्गन को, और इसके लिए आप जोन सा है ज्यादा जोर से आपने नहीं दबाना कि जो इंटरनल ऑर्गन है वो डैमेज हो जाए। डीप बाय मैनुअल पाल्पेशन, इसमें क्या आता है, द नर्स एक्सटेंड्स द डोमिनेंट हैंड एज फॉर लाइट पाल्पेशन, then placing the finger pads of the non-dominant hand on the dorsal surface of the distal interphalangeal joint of the middle 3 fingers of the dominant hand। इसमें वो क्या कहता है, डीप बाय मैनुअल पाल्पेशन में वो कहता है कि लाइट पाल्पेशन के बाद जो था ना, आपने क्या करना है, अपने डोमिनेंट हैंड को एक्सटेंड कर देना है, फिर आपने एक्सटेंड करके यानी फैला देना, फिर दूसरे हाथ का जो कि नॉन डोमिनेंट हैंड है उसके ऊपर रख देना है, ऊपर रख के जो इंटरफ्रेंजियल ज्वाइंट है ना डोर्सल सरफेस का जो कि मिडल 3 फिंगर होती है उस पे आपने प्रेशर अप्लाई करना है। इस तरह ये क्या है, ये जो ऊपर वाला हाथ है वो प्रेशर अप्लाई करेगा, जबकि जो दूसरा वाला नीचे वाला हाथ है वो रिलैक्स रहेगा, ताकि आप टेक्टाइल सेंसेशन को परसीव कर सको। तो इसे कहते हैं डीप बाय मैनुअल पाल्पेशन, यानी एक हाथ आपने नीचे रखा और दूसरा हाथ उसके ऊपर रखा, तो जो नीचे वाला जो हाथ है ना वो उसको आपने रिलैक्स रखना है, जबकि ऊपर वाले हाथ से आपने प्रेशर अप्लाई करना है। तो इस तरह आप टेक्टाइल सेंसेशन को परसीव कर सकते हैं। यूजफुल टू आइडेंटिफाई फॉर, आप ये किस लिए आइडेंटिफाई कर सकते हैं, इससे हम टेक्सचर का पता कर सकते हैं, टेम्परेचर का, साइज, शेप, मोबिलिटी, मास, क्वालिटी ऑफ पल्सेस, जॉइंट्स एंड बोन्स कंडीशन, टेंडरनेस, मॉइस्चर, फ्लूइड्स एंड ओडिमा एंड चेस्ट वॉल वाइब्रेशंस। तो इससे आपने जब आप प्रेस करते हो तो इससे आपको टेक्सचर का पता लगता है कि टेक्सचर उसका कैसा है, टेम्परेचर, साइज और शेप, और जो कोई भी फ्लूइड है वो मूव कर रहा है कि नहीं कर रहा, कोई अगर मास मौजूद है तो कितना है क्या, और क्वालिटी क्या है पल्सेस की ये, और जॉइंट्स और बोन्स की कंडीशन क्या है, हाथ लगाने से टेंडरनेस तो नहीं आ रही, कोई सी जगह पे गीलापन तो नहीं आ रहा, कोई आप प्रेस कर रहे हो तो डिप्रेशन तो नहीं हो रहा, और चेस्ट वाल की वाइब्रेशंस, ये तमाम चीज़ों को आइडेंटिफाई करने के लिए इस्तेमाल होता है डीप बाय मैनुअल पाल्पेशंस। और फिर आगे हम बात करते हैं परकशंस की। परकशन कैसे कहते हैं, एक्ट ऑफ स्ट्राइकिंग द बॉडी सरफेस टू ए लिक साउंड दैट कैन बी हेard और वाइब्रेशंस दैट कैन बी फेल्ट। तो इसमें दो टाइप्स ऑफ परकशंस होती है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट परकशन। डायरेक्ट जो परकशंस होती है इसमें क्या करते हैं, नर्स क्या करती है, स्ट्राइक करती है एरिया को टू बी percussed directly with the pads of 2, 3 और 4 finger with the pad of the middle finger। इसमें क्या करता है, नर्स जो सी होता है स्ट्राइक करता है टकराने को, एक हाथ नीचे रखता है और दूसरा जो फिंगर होती है उससे क्या करता है, दूसरी, तीसरी और चौथी जो उंगली होती है या पैड मिडल फिंगर के उसके साथ स्ट्राइक करती है, स्ट्राइक करने को यानी प्रिकर्स करती है। तो इस तरह ये जो स्ट्राइक होती है ना वो बहुत ज़्यादा रैपिड होती है और मूवमेंट जो सी होती है ना रिस्ट से आ रही होती है। तो ये क्या है, इससे क्या करते हैं, इसको कहते हैं डायरेक्ट परकशन।
इंडायरेक्ट परकशन जो होती है ना, स्ट्राइकिंग ऑफ एन ऑब्जेक्ट हेल्ड अगेंस्ट द बॉडी एरिया टू बी एग्जामिन। तो इंडायरेक्ट परकशन में आपने क्या करना है, किसी भी ऑब्जेक्ट को स्ट्राइक करना है, जैसे कि फिंगर को, तो जो के बॉडी एरिया के अगेंस्ट हो, इसको कहते हैं इनडायरेक्ट परकशन। इस टेक्निक में आप क्या करते हो, मिडल फिंगर ऑफ नॉन डोमिनेंट हेड, जिसको आपने हिलाना नहीं है, प्लेक्सीमीटर, उसको कहते हैं प्लेक्सीमीटर, वो आप क्लाइंट की स्किन के साथ अटैच करते हो, जबकि डिस्टल जो फ्लेंजेस हैं, यानी एंड वाली जो फ्लेंजेस है ना, वो ज्वाइंट ऑफ फिंगर, वो क्या कहते हैं, आपने जो मतलब हाथ के जो पोटे जिसको कहते हैं ना, वो आपने क्या करने हैं, फिंगर्स के जो पोटे, वो आपने स्किन के साथ मिला के रखते हैं, इस तरह ज्वाइन करनी है। इस तरह ये क्या टिप को इस्तेमाल करते हुए जो मिडल फिंगर है वो फ्लेक्स्ड होगी, जिसको क्या कहते हैं, फ्लेक्सर। नर्स क्या करेगी, स्ट्राइक करेगी प्लेक्सीमीटर को यूली एट द डिस्टल इंटरफ्रेंजियल जॉइंट्स। ये जो मोशंस होती है ये वृत्त से आती है, और फोम आर्म जो होता है ना, रिमेन स्टेशनरी रहता है, यानी आपने बाजुओं की मूवमेंट नहीं करनी। अगर मूवमेंट करनी है तो सिर्फ कलाई की करनी है। जो एंगल प्लेक्सर और प्लेक्सीमीटर के दरमियान में बन रहा होता है ये 90 डिग्री होता है। लेकिन ब्लोस मस्ट बी फर्म, रैपिड एंड शॉर्ट टू ऑब्टेन अ क्लियर साउंड। परकशन में क्या करना है, आपने एक हाथ नीचे रखना है जिसका आपने इस्तेमाल नहीं करना, और दूसरे हाथ जिसका आप इस्तेमाल नहीं करोगे उसको कहेंगे प्लेक्सीमीटर, और जिस हाथ का इस्तेमाल करोगे उसको कहेंगे प्लेक्सर। तो इन दोनों को आपस में स्ट्राइक करना, स्ट्राइक करते आपने ये चीज़ का ख्याल रखना है कि 90 के एंगल पे आपने स्ट्राइक करना है, और जल्दी जल्दी आपने स्ट्राइक करना है, ताकि जोन सा है ना, आप इसकी जो आवाज़ है वो आसानी से सुन सकें। परकशन किस लिए इस्तेमाल होता है, ये साइज और शेप इंटरनल ऑर्गन की मालूम करने के लिए इस्तेमाल होता है। ये बॉर्डर को मालूम करके उनके इंटरनल ऑर्गन में साइज और शेप का पता करवाता है। ये इंडिकेट करता है कि जो टिश्यू है कि उसमें फ्लूइड है, एयर फील्ड है, ये सॉलिड है। तो जो परकशन है उसकी 5 टाइप्स होती है, फ्लैटनेस, डलनेस, रेजोनेंस, हाइपर रेजोनेंस, टिम्पैनी। फ्लैटनेस की बात की जाए तो डल साउंड प्रोड्यूस होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा डेंस टिश्यूज से मिलके बनते हैं, उसे कहते हैं फ्लैटनेस, जैसे कि थाई के मसल्स हो गए। और डलनेस किसको कहते हैं, थर्ड लाइक साउंड प्रोड्यूस बाय अ डेंस टिश्यू सच एज लीवर, स्प्लीन और हार्ट। यानी जोन से होते हैं ना थर्ड लाइक साउंड जो कि डेंस टिश्यू से प्रोड्यूस होते हैं, जिसमें लीवर, स्प्लीन और हार्ट आता है। रेजोनेंस की बात की जाए तो होलो साउंड जो कि लंग से प्रोड्यूस होते हैं, जो जिसमें हवा होती है, उसे कहते हैं। और हाइपर रेजोनेंस ये जोन सी होती है एम्फीसीमेटस लंग्स में, यानी उसमें सुनी जाती है जिसमें एम्फीसीमा हो यानी फ्लूइड फिल्ड हो, तो उसको कहते हैं, उसमें हाइपर रेजोनेंस सुनाई देती है उस लंग में। टिम्पैनी कहते हैं म्यूजिकल और डम लाइक साउंड प्रोड्यूस फ्रॉम एन एयर फील्ड स्टमक, यानी स्टमक के अंदर जो आपको ड्रम या लाइक ये म्यूजिकल साउंड सुनाई देती है उसे कहते हैं टिम्पैनी। तो परकशन में हमने क्या पढ़ा, हमने ये फ्लैटनेस पढ़ी, फ्लैटनेस जोन से है डेंस टिश्यू में पाई जाती है, डननेस जोन से है ये भी डेंस टिश्यू में पाई जाती है, लेकिन क्या जिसमें फ्लूइड होता है। रेजोनेंस उनमें पाई जाती है जिस ऑर्गन्स में एयर होती है। हाइपर रेजोनेंस उसमें पाई जाती है जो एम्फीसीमस लंग्स होता है, एम्फीसीमेटस लंग्स होता है। टिम्पैनी वो होती है ड्रम या म्यूजिकल साउंड्स होते हैं जो कि एयर फील्ड स्टमक से प्रोड्यूस होते हैं। इसके अलावा परकशन की जो साउंड है ना, ये डिस्क्राइब की जाती है उसकी इंटेंसिटी पे, पिच पे, ड्यूरेशन पे और क्वालिटी पे। इंटेंसिटी से मुराद है कि वह सॉफ्ट है, मीडियम है या लाउड है, कि उसकी इंटेंसिटी शिद्दत कैसी है। पिच यानी उसकी आवाज़ कैसी है, हाई है, मीडियम है, लो है, वेरी लो है और हाई है, यानी और ये क्या ड्यूरेशन क्या है, शॉर्ट है, मॉडरेट है, लॉन्ग है या वेरी लॉन्ग है। क्वालिटी कहते हैं एक्सट्रीमली डल, थर्ड लाइक होलो और म्यूजिकल है। तो परकशन में आप ये तमाम साउंड सुनते हैं जिसमें इंटेंसिटी आती है, शिद्दत आती है, आवाज़ की पिच आती है, ड्यूरेशंस आती है और क्वालिटी आती है कि किस क्वालिटी की साउंड आ रही है।
अस्कल्टेशंस की आप बात करें कि जब आप बॉडी के साउंड्स को सुनते हैं जो कि बॉडी के अंदर प्रोड्यूस की जा रही होती है, उसको कहते हैं अस्कल्टेशन। इसको आप डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों तरीके से आप देख सकते हो। तो डायरेक्ट तरीके से क्या है, अनएडेड एयर यानी रेस्पिरेटरी व्हीज ग्रेटिंग ऑफ अ मूविंग जॉइंट, यानी जब कोई भी ज्वाइंट है वो मूव करता है उसमें जो करच की आवाज़ आती है। और जो आप अनएडेड एयर यानी आप बगैर किसी औजार का इस्तेमाल या इक्विपमेंट का यूज़ किए बगैर जब कोई आवाज़ डायरेक्ट आप सुनते हो ना, उसे कहते हैं डायरेक्ट ऑस्कल्टेशंस। इनडायरेक्ट वो है जब आप किसी इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं जैसे स्टेथोस्कोप का। ये क्या करती है, ट्रांसमिट करती है साउंड को फ्रॉम विद इन द बॉडी सच एज बाउल साउंड, वाल्व साउंड ऑफ हार्ट एंड ब्लड प्रेशर। तो इसमें इनडायरेक्ट में आप स्टेथोस्कोप का यूज करते हो जिसमें आप बॉडी के अंदर की साउंड को ट्रांसमिट करते हैं, जैसे कि आप एब्डोमेन में बाउल साउंड सुनते हो, हार्ट में हार्ट साउंड सुनते हो, और इसके अलावा हार्ट में वॉल्व साउंड सुनते हो। और क्या है, ब्लड प्रेशर जब आप लेते हो आप तब भी स्टेथोस्कोप का यूज करते हो। अब स्टेथोस्कोप के बारे में ये पढ़ते हैं कि ये वाला जो पोर्शन है ये होता है डायफ्राम का, और ऊपर वाला ये वाला जो पोर्शन है इसे कहते हैं बेल, और इन दोनों के दरमियान में ये होता है ड्रम। और ये जो सा है ये इर्द गिर्द पे ये जो पीस गोल होता है इसको कहते हैं चेस्ट पीस। और ये जो ट्यूब है ये इसके साथ अटैच है इसको कहते हैं अकोस्टिक वॉल स्टेम। फिर ये क्या है, ये जो ट्यूबिंग होती है इसको कहते हैं पीवीसी ट्यूबिंग। ये जो गोल वाला हिस्सा से कहेंगे साउंड डिटेक्टर। बिनोरल स्प्रिंग कहते हैं, बिनोरल स्प्रिंग क्लैंप। और ये बाइनोरल ये दोनों कानों पे। और ये क्या है, एयर ट्रिप्स। पार्ट्स एंड फंक्शन ऑफ दिस स्टेथोस्कोप, इसमें आप स्टेथोस्कोप की ट्यूबिंग देखते हैं 30 से 35 सेंटीमीटर होती है यानी 12 से 14 इंच के दरमियान। इंटरनल डायमीटर 0.3 सेंटीमीटर होता है, 1.8 इंच होता है। फ्लैट डिस्क डायमीटर की जब आप बात कर रहे हैं ये ट्रांसमिट करता है हाई पिच साउंड को, ब्रोकियल साउंड्स को। बेल शेप्ड एम्पलीफायर ये ट्रांसमिट करता है लो पिच साउंड को, हार्ड साउंड को। एयर पीस की बात की जाए तो ये कंफर्टेबली फिट आते हैं एयर में फेसिंग फॉरवर्ड्स। तो अगर क्लाइंट को एक्सेसिव हेयर हो और ये क्या है, नेसेसरी टू डैम्पन द हेयर्स विद मॉइस्ट क्लॉथ दैट विल लाई फ्लैट अगेंस्ट द स्किन, नॉट इंटरफेरेंस विद क्लियर साउंड ट्रांसमिशन। अगर आप कहते हैं कि अगर क्लाइंट के बहुत ज़्यादा बाल हो चेस्ट पे तो आप ये कह सकते हो कि आप इन बालों को ना मॉइस्ट या गीले कपड़े के साथ आप साफ कर लेते हो। तो ये क्या करते हैं, ये स्किन को ना फ्लैट कर देते हैं, लेकिन ये क्या करते हैं, ये क्लियर साउंड ट्रांसमिशन के साथ इंटरफेरेंस नहीं करती। ऑस्कल्टेशन की मजीद बात की जाए तो ये जो साउंड की डिस्क्रिप्शन है ना ये किस पे डिपेंड करती है, पिच पे, इंटेंसिटी पे, ड्यूरेशन पे और क्वालिटी पे। पिच क्या है, फ्रीक्वेंसी उसकी कैसी है। इंटेंसिटी आप देखते हो कि लाउडनेस और सॉफ्टनेस है। ड्यूरेशन आप देखते हो कि लेंथ उसकी शॉर्ट है या लॉन्ग है। क्वालिटी की आप बात की जाए तो सब्जेक्टिव डिस्क्रिप्शन, विस्टलिंग, गर्गलिंग और स्नैपिंग, ये सारी क्या है इसकी क्वालिटीज हैं। यूजुअल सीक्वेंस ऑफ एग्जामिनेशन, आमतौर पर आप ऐसे करते हो, वाइटल स्कैन, स्किन, नेल्स, हेड, हेयर, स्कार्फ, स्कल एंड फेस, आईज, एयर्स, नोज एंड साइनसिस, माउथ एंड फेरिंग्स, नेक, ट्रेकिया, थायराइड ग्लैंड। आप मूव बैक, स्पाइन, बैक पे आप स्पाइन और किडनी देखते हो। फिर आप पोस्टीरियर थोरेक्स और लंग्स की तरफ जाते हैं। फिर फ्रंट की तरफ वापस आ जाते हैं जिसमें ब्रेस्ट, एक्सिला और नोड्स देखते हैं। फिर आप एंटीरियर थोरेक्स की तरफ आते हैं। फिर कार्डियोवास्कुलर सिस्टम, फिर एब्डोमेन, ग्रोइन, फिर आप लेग्स, मस्कुलर स्केलेटल सिस्टम, पेरिफेरल वास्कुलर सिस्टम और न्यूरोलॉजिकल सिस्टम। आप फिर जब डॉक्यूमेंट करते हो फिजिकल एग्जामिनेशन फाइंडिंग्स को तो ये क्या स्पेसिफिक होनी चाहिए, कंसाइज यानी शॉर्ट फॉर्म में होनी चाहिए, कंप्लीट होनी चाहिए, कोई भी आपकी जो इंफॉर्मेशन है मिस्ड नहीं होनी चाहिए, अवॉइडेंस ऑफ वैगू टर्म्स यानी कोई भी अननेसेसरी
टर्म आपने यूज करने से अवॉइड करना है, यूज करना है आपने शॉर्ट सिंपल वर्ड्स का। डिस्क्रिप्शन ऑफ ऑब्जर्वेशन, आपने जो जो ऑब्जर्व किया होता है उसको लिखना होता है। यूजेज ऑफ एब्रीवेशंस, यानी एब्रीवेशंस का इस्तेमाल करना होता है। रिकॉर्डिंग ऑफ एग्जैक्ट साइज पोजीशन ऑफ लेयंस, यानी आपने जहां भी जख्म हो या कोई भी अबनॉर्मलिटी हो उस जगह की एग्जैक्ट लोकेशंस या तो आपने ये क्या करना है, यूजेज ऑफ इलस्ट्रेशन या डायग्राम की मदद से आपने एक्सप्लेन कर देना है। इस वीडियो में हमने डिस्कस किया सीक्वेंस एंड टेक्निक्स ऑफ फिजिकल एग्जामिनेशन, जिसमें हमने सीक्वेंस ऑफ असेसमेंट की। हमने क्या किया कि इस तरह आप सीक्वेंस कर सकते हैं एग्जामिनेशंस का। फिर जब हमने बॉडी के सिस्टम वाइज एग्जामिनेशंस कर ली, फिर हमने जो टेक्निक्स यूज की वो चार की, इंस्पेक्शन, पाल्पेशन, परकशन और ऑस्कल्टेशंस। ये हमने एक एक चीज ये तमाम जो सी है प्रिस्क्राइब कर ली है। जब हमने ये सारी डिस्क्राइब कर ली है ना, तो फिर उसके बाद हमने स्टेथोस्कोप के बारे में पढ़ा, उसके पार्ट्स के बारे में पढ़ा। जब हमने पार्ट्स के बारे में पढ़ लिया तो फिर हमने जो साउंड की डिस्क्रिप्शन है वो मजीद पढ़ी, और फिर हमने जो यूलर सीक्वेंस जो एग्जामिनेशंस का हमने यूज किया था वो दोबारा हमने कर लिया। और फिर हमने क्या किया, हमने डॉक्यूमेंट किया फिजिकल एग्जामिनेशंस को, फाइंडिंग्स को। और थैंक्स फॉर वॉचिंग।